الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا وملجانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگوں دوستوں عموم ساتھی عزیز بچوں پردہ نشین ماؤں بہنوں بچیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے ہم اور آپ مل کر سب سے پہلے آقائے نامدار مدنی تاجدار انیس بے کساں چارہ سانجے درد مندہ سیاح اللہ مقام جناب احمد مجتبیٰ و محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں اپنی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے بلند آواز سے درود شریف کا نذرانہ پیش کریں اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حضرات گرامی اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل کو اپنے زمانے میں ان کے اپنے دور میں بڑی عزتوں سے نوازا تھا، بڑا اونچا خاندان بادشاہت بھی انہی کے نزدیک اور نبوت و رسالت بھی اسی خاندان میں چلی آ رہی تھی. اللہ نے انہیں دینی دنیاوی تمام نعمتوں سے مالا مال فرمایا تھا. اللہ تبارک و تعالی
قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذاب لشدید۔ اے لوگو، اگر تم اللہ تعالی کی عطا کردہ نعمتوں کا شکر ادا کرو گے تو اللہ فرماتا ہے لازیدنکم، تو میں اپنی نعمتوں کو بڑا بڑا کے تمہیں عطا کروں گا۔ ولئن کفرتم، اگر میری نعمتوں کی ناشکری تم نے کی، ان عذاب لشدید، پھر میرا عذاب بہت سخت ہے، کہیں پناہ تمہیں نہ ملے۔ اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کا اگر بندہ شکر ادا کرتا ہے، یا بندے شکر کرتے ہیں، یا پوری قوم شکر کرتی ہے، تو اللہ تعالیٰ پوری قوم پر اپنی نعمتوں کا ساون بھادو برساتا ہے۔ اور اگر وہ قوم اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کرے، ناشکری کرے، تو اللہ فرماتا ہے ان عذابی لشدید، پھر میرا عذاب بھی بہت سخت ہے۔ ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بہت سخت پکڑ ہے۔ جب وہ کسی کو پکڑنے پہ آ جائے تو کس کی مجال ہے جو اس رب کی پکڑ سے چھوٹ سکے۔ تو اللہ نے اس قوم کو بڑی نعمتوں سے نوازا، عزت، شہرت، مال، دولت، اسی خاندان میں نبوت بھی، اسی خاندان میں رسالت بھی، اسی خاندان میں ولایتوں کا سلسلہ، جہاں نبوت اور رسالت ہو بڑا، ولایت تو چھوٹی چیز ہے نبوت اور رسالت کے مقابلے۔ مگر ناقدری، ایسی شروع کر دی کہ بد اعمالیاں، بد کرداریاں، ہر طرح کے گناہ، ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ نعمتیں ملی ہیں اب ہم سے چھننے والی نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اب اپنی رسی کھینچنا شروع کر دی۔ نبوتوں کا دور، جو سلسلہ اس خاندان میں تھا، اللہ نے روک دیا، حکومت چلی گئی، پستیوں کی طرف آنے لگی، اتنے پست ہوئے کہ قوم عمالقہ کو اللہ نے مسلط کر دیا۔ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا تھا، باری تعالیٰ، اگر میں یہ جاننا چاہوں کہ تو اپنے بندوں سے خوش ہے یا ناراض، تو میں کیسے پتہ لگاؤں، جاننے کا طریقہ کیا؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا، موسیٰ، اگر تم یہ جاننا چاہتے ہو کہ میں اپنے بندوں سے خوش ہوں یا ناراض، بس اتنا جانو کہ ان پر میں نے بادشاہ کیسا مسلط کیا ہے۔ بادشاہ دیکھ کر تم اندازہ لگا سکتے ہو، اگر میں نے اپنے بندوں پر ظالم و جابر بادشاہ مسلط کر دیا ہے، تو سمجھ لو میں اپنے بندوں کے اعمال سے بہت زیادہ ناراض ہوں، اس لیے میں نے ان پر ظالم کو مسلط کر دیا ہے۔ اور اگر یہ دیکھو کہ کوئی منصف مزاج، عدل کرنے والا، انصاف کرنے والا بادشاہ میں نے اگر ان پر مسلط کیا ہے، تو سمجھ لو میں اپنے بندوں سے راضی ہوں، خوش ہوں، اس لیے انہیں انصاف کرنے والا بادشاہ عطا کیا۔ یہ اللہ تعالی کی عادت کریمہ ہے کہ جب بندوں کے اعمال بگڑتے ہیں تو ان پر کسی ظالم و جابر کو مسلط کیا جاتا ہے۔ جب بندوں کے اعمال اور کردار بہتر ہوتے ہیں، اللہ خوش رہتا ہے، تو پھر اللہ تعالی منصف مزاج اور عادل بادشاہ کو اللہ بندوں پر حکومت عطا فرما دیتا۔ تو وہی ہوا، ان کے اعمال بگڑے، کردار بگڑ گیا، حکومت چھن گئی، قوم عمالقہ، قوم جبارین ان پر مسلط ہوئی۔
قتل ہونے لگے، ظلم ہونے لگا، بربریت کا دور شروع ہوا، اللہ کی دینی ایمانی نعمتیں بھی ان سے چھن جانے لگی۔ تابوت سکینہ جس میں نبیوں کے تبرکات، پیغمبروں کے تبرکات، اور جو صندوق جنت سے اترا تھا اس قوم سے وہ صندوق بھی چلا گیا، روحانی نعمت بھی چھن گئی اور دنیاوی جو نعمت جسے بادشاہت حکومت کہتے ہیں وہ بھی چلی گئی۔ برسہا برس بیت گئے، اسی ظلم کی چکی میں پستے رہے، مگر ہوش جلدی نہیں آتا نا، جب تک پوری طرح بندہ پیش نہیں ہو جاتا، بھوسا نہیں نکل جاتا تب تک عقل ٹھکانے نہیں آتی۔ اللہ تعالی ہم کو جلدی سمجھنے والا بنا دے، جلدی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، پوری طرح ظلم کے ظلم اور بربریت میں جب پوری طرح دب گئے تب یاد آنے لگا ہم کیا تھے اور کیا ہو گئے، ہم کہاں تھے کہاں آ گئے، اب گڑ گڑانے لگے، رونے لگے۔ اس نے اتفاق کہ اس برادری اور اس قوم میں ایک خاتون حاملہ تھی، امید سے تھی، پیٹ میں بچہ تھا، پوری قوم رو رو کے دعا مانگ رہی، میرے مولا نبوت کا سلسلہ بند ہو گیا، تیری روحانی دینی اور ایمانی نعمت ہم سے چھن گئی، مولا تیرے نبیوں کے خاندان ہی سے یہ خاتون ہے، حاملہ ہے، مولا اس کے یہاں جو بچہ دے، مولا نبی پیدا فرما، پیغمبر عطا فرما۔ اللہ نے سن لی دعائیں، سن لی، اس خاتون سے جو بچے کی ولادت ہوئی وہ بچہ پیغمبر تھا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہت بات کی بات ہے، یہ حضرت شمویل علیہ السلام وہ جو پیغمبر ہوئے، ان پیغمبر کا نام ہے حضرت شمویل علیہ السلام۔ اب وہ اللہ کے پیغمبر بڑے ہوئے، عمر کے اعتبار سے نبی ہمیشہ بڑا ہی رہتا ہے، میری بات کا کوئی غلط مطلب نہ نکالے کہ وہ بڑے ہوئے تو پہلے چھوٹے تھے، نہ، نبی ہمیشہ بڑا رہتا ہے، پیغمبر کی شان بلند ہوتی ہے۔ بہرحال عمر کے اعتبار سے جب بڑے ہوئے اعلان نبوت بھی کر دیا، لوگ منتظر تو تھے ہمیں کوئی صحیح راستہ مل جائے، کھوئی ہوئی عزتیں واپس مل جائے، کھویا ہوا وقار واپس آ جائے، ہم پر سے ظلم کی چکی نکل جائے اور ہم پھر سے سرسبز و شاداب ہو جائیں۔ وہ پیغمبر علیہ السلام اس قوم کی رہبری کرنے لگے، مگر ظالم بادشاہ جالوت کا ظلم و ستم ابھی تھما نہیں تھا۔ یہ قوم پیغمبر کے پاس آئی اور آ کر کہنے لگی، حضور والا، الم ترى الى الملأ من بني اسرائيل من بعد موسى اذ قالوا لنبينا اذ قالوا لنبي اللهم مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله۔ اے محبوب، یہاں پھر وہ بات آ گئی، یہ حضور سے پہلے کی بات ہے، کب کی ہے؟ ہمارے آقا سے پہلے کی بات ہے، بہت پہلے کی۔ اللہ کیا فرماتا ہے؟ الم ترى الى الملأ من بني اسرائيل من بعد موسى، اے محبوب کیا آپ نے نہیں دیکھا بنی اسرائیل کو؟ سبحان اللہ، کیا آپ نے نہیں دیکھا مولا؟ کیا کہ جو موسیٰ کے بعد جو پیغمبر آئے، من بنی اسرائیل من بعد موسیٰ لنبی اللہ مبعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ، بنی اسرائیل نبی کے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے، حضور ہم پر کوئی بادشاہ مقرر کر دینا آپ، ہم پر اپنا کوئی بادشاہ نہیں ہے، جو ہے وہ ظالم ہے، ہم پر کوئی ملک بادشاہ مقرر کر دے تاکہ ہم اس کے زیر سایہ رہ کر ہم اس ظالم قوم کا مقابلہ کریں اور ان کے ظلم و جبر سے
हमें छुटकारा मिल जाए। हजरत शुमबेल अली सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की, मौला मेरी कौम चाहती है कि इन पर कोई दुनियावी बादशाह, रूहानी एतबार से तो पैगंबरी बादशाह है, नबी ही बादशाह होता है, मगर दुनिया का जाहिरी निजाम चलाने के लिए इन पर कोई जाहिरी बादशाह मुकर्रर फरमा, मेरी कौम का तकाजा है। ऐ अल्लाह मैं किसे बादशाह बनाऊं? याद रखें, नबी वो होता है जो बादशाह बनाता है। तो पता चला नबी खाली बादशाह नहीं होता, बादशाहों का बादशाह होता है। पैगंबर खाली बादशाह नहीं होता, वो बादशाहों का बादशाह। इसीलिए तो मदीने के ताजदार के लिए हमारे आका ने क्या फरमाया, हमारे आला हजरत ने क्या फरमाया, आला हजरत फरमाते हाजियो आओ शहनशाह का रोजा देखो। इसका रोजा, हाँ, एक है शाह और एक है शहनशाह, एक है खाली बादशाह और एक है बादशाहों का बादशाह। जो बादशाहों का बादशाह है उसे शहनशाह कहते हैं। तो आला हज़रत फरमाते हैं हाजी आओ शहनशाह का रोजा देखो, इसलिए कि दुनिया में बादशाह है मगर सारे बादशाहों का बादशाह हमें ना कलाल है। तो नबी बादशाह गर होता है। अल्लाह से दुआ मांगी, मौला इन पर किसे मुकर्रर करूं कि बादशाह करे? तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पैगंबर से इरशाद फरमाया कि तुम्हें एक असा दिया जाता है, लाठी, और बैतुल मुकद्दस मस्जिद अक्सा में जो चराग जलते हैं ना, उन चरागों का तेल एक बोतल में बंद करके रखो और अपनी लाठी, पहले तो इस लाठी से इन लोगों को नापो, इनका कद नापो, जिसका कद जिसकी हाइट तुम्हारी लाठी के बराबर निकले वो बादशाह। बादशाह चुनना था। हजरत शुमबेल अलैहि सलाम एक एक के पास बुलाया सब लोगों को, अब खड़े हो जाओ, लाठी से नाप रहे हैं, कोई ऊपर हो रहा है कोई नीचे जा रहा है, ढूंढ डाला का कोई इसके बराबर हो ही नहीं रहा है। अल्लाह ने फरमाया बैतुल मुकद्दस की चरागों का तेल लेके आओ, उसे बोतल में बंद करके ढक्कन लगा के रख दो, आएगा का जो इस लाठी के बराबर जिसका कद हो। दूसरी अलामत कि ये जो बोतल में तेल है बैतुल मुकद्दस के चरागों का, जिसे मैं बादशाह बनाना चाहता हूं, वो अगर आ जाए तो ये तेल बोतल में इतना जोश मारेगा कि ढकना खुल के गिर जाएगा। का सबको तो नाप लिया, कोई नजर नहीं आ रहा है, बोतल में तेल भर के ला के रखा। इत्तेफाक से वहीं पर एक साहब थे जिनका कारोबार था चमड़ा रंगने का, दबागत, कच्चा चमड़ा, उसे पुख्ता करके फिर जूते चप्पल बाद में बनते। चमड़े के व्यापारी का एक बेटा था जिस बच्चे का नाम था तालूत। इत्तेफाक से ये चमड़ा लाना ले जाने का जो काम होता था ना, ये होता था गधों पर। इत्तेफाक से इनके गधे गुम हो गए, दो तीन गधे खो गए। तो इनके वालिद ने अपने बेटे से कहा कि बेटा गधे मिल नहीं रही है, जरा जरा ढूंढो कहां है, तलाश करके लाओ, अभी काम बाकी है। तो उन्होंने अपना एक गुलाम साथ में लिया और लेकर के गधों की तलाश में निकल पड़े। ढूंढा मगर गधे कहीं ना मिले, तो ढूंढते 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 उस गली में पहुंचे जहां इस पैगंबर का मकान था, उन नबी का घर था। तो जैसे ही पैगंबर के मकान पे नजर पड़ी तो दोनों आपस में बातें कर रहे हैं, यार हम इधर उधर खामखा ढूंढ रहे हैं, थक गए, गधे ना मिले, चलो अल्लाह के पैगंबर से पूछते हैं हमारे गधे कहां हैं। यानी मतलब ये हुआ कि वो जानते थे, उनका अकीदा था कि जहां हम ढूंढ ढूंढ के थक जाएं, हमारा जहां काम खत्म होता है नबी का काम वहां से शुरू होता है।
पैगंबर का काम वहां से शुरू होता है। और यह भी अकीदा था कि पैगंबर गैब का जानने वाला होता है। हम मैदानों में घूमे तो ना मिले, और पैगंबर अपने घर में बैठकर बता सकता है कि कहां क्या चीज है। फरमाते हैं कि ये दोनों दस्तक दी, दरवाजा खुला, जैसे ही अंदर दाखिल हुए ना, जैसे ही दाखिल हुए तो वो बोतल का तेल जोश मारने लगा। अल्लाह के पैगंबर ने देखा कि जोश मार रहा है, अलामत अल्लाह ने बताई थी का ये दोनों में कोई ना कोई बादशाह है इसमें। इतना जोश मारा कि उसका ढकना दूर जाके गिरा। तो हजरत ने फरमाया, आओ अपने वक्त के बादशाह। ये चौंक गए, कहा हम तो यहां गधे ढूंढने आए हैं, ये बादशाह का लकब दे रहे। हजरत ने अंदर बुलाया, करीब बुलाया और लाठी निकाली। अब चूंकि आदमी दो थे, आने वाले दो थे, तेल जोश मारा, मगर ये कैसे पता लगाए कि किसके आने से जोश में आया है तेल? आदमी तो दो है, अब लाठी है दूसरी, अलामत अल्लाह ने आता का नापो। अब जब दोनों को नापा, जो गुलाम था वो तो छोटा निकला, मगर तालूत के कद बराबर लकड़ी के बराबर निकला। हजरत ने फरमाया कि तू इस कौम का अब बनी इसराइल का बादशाह है। वो कहने लगे, हजरत मैं गधों की तलाश में निकला हूं और आप मुझे बादशाह कह रहे हैं। तो हजरत ने फरमाया कि मैं नहीं कर रहा हूं, यह अल्लाह का हुक्म है, तुझे बादशाह क्या मुकद्दर है यार, निकले थे गधे की तलाश में और मिल रही है बादशाह। सुभान अल्लाह, निकले हैं गधे ढूंढने और मिली क्या बादशाह, मिल रही है। कहा मैं कह रहा हूं कि तू बादशाह है। अब यहां तवज्जो चाहता हूं आपकी, ये पूरा पुरानी वाकया बयान कर रहा हूं, पुराने पाक में है ये। वो कहने लगे जो तालूत थे ना, इनका जो खानदान था बनी इसराइल में, ऊंचे खानदान के नहीं माने जाते थे, गरीब थे, गरीब माली एतबार से कुछ नहीं थे, सारी बातें चमड़े का मामूली कारोबार करने वाले, और बादशाह की खानदान से भी नहीं थे, ये नस्ल दर नस्ल बादशाह चलती थी। तो ऐसा किसी बादशाह का पोता पर पोता वो नहीं था, दूर का कोई रिश्ता था, मगर था बनी इसराइल में से, तालूत थे बनी इसराइल से। वो कहने लगे, हुजूर बड़े बड़े अमीर मालदार लोग हैं, मुझ जैसे गरीब के बेटे को अपना बादशाह तस्लीम करेंगे? हजरत शमूएल अलैहि सलाम ने फरमाया, उन्हें तस्लीम करना पड़ेगा, बादशाह अल्लाह तुझे बना रहा है, और अल्लाह जिसे चाहे अपनी मुल्क की बादशाह अता फरमाए। लोगों को जमा किया हजरत ने, बड़े मैदान में सारे लोग जमा हो गए। हजरत ने फरमाया, तुम चाहते थे ना कि तुम पर कोई बादशाह मुकर्रर हो? तो उन्होंने कहा, चाहते तो थे, कौन है बादशाह? कहा मैं इस तालूत को बादशाह मुकर्रर करता हूं। तो ये बिदक गए, बड़े लोग थे ना, पैसे वाले सरमाएदार, अब समझते थे कि पैसे ही से इज्जत मिलती है, मगर पता नहीं था वो तो इज्जु मन तशा वो तो जिल्लु मन तशा। अल्लाह जिसे चाहे इज्जत अता फरमाए, अल्लाह जिसे चाहे जलील कर दे, रुसवा कर दे। वो कहने लगे जो इन्हें डाउट था, शक था हजरत तालूत को, वही बात इनकी जबानों पे आ गई, हजरत ये कैसे हो सकता है, हम में इतने बड़े बड़े लोग हैं, सरमाएदार हैं, पैसे वाले हैं, और एक मामूली चमड़े का व्यापारी, चमड़ा रंगने वाले का बेटा, उसे आप हम पर बादशाह बना रहे? हजरत ने फरमाया, हां यही बादशाह है। बनी इसराइल जो कौम है ना, बनी इसराइल, पुराने पाक का मुताला किया करें तर्जमे के साथ, हमें तो नाजरा भी पढ़ना नहीं होता ना, देख के भी तिलावत की तौफीक नहीं मिलती, तो तर्जमा कब करेंगे हम और तफसीर कब सुनेंगे हम? अल्लाह हमें कुरान से करीब कर दे। बनी इसराइल, कुरान का 1/3 हिस्सा बनी इसराइल के हवाले से, इस कौम में जितने बड़े बड़े लोग हुए ना अच्छे, उतनी टेढ़ी मिजाज की भी कौम है ये, टेढ़ी भी बड़े हुए इसमें। 1/3 हिस्सा कुरान का जिसमें बनी इसराइल की बातें बयान हुई। तो वो कहने लगे, ये बादशाह तो हम इसको ऐसे बादशाह नहीं मानेंगे। फिर
इसकी हुकूमत और बादशाहत पर कोई निशानी बताओ, कोई अलामत, कोई दलील, कोई दलील हो तो हम इसे अपना बादशाह माने कि वाकई अल्लाह ने इसे बादशाह मुकर्रर किया है। सोचे आप, ये काबिल गौर बात है। एक ईमान वाले के लिए नबी का फरमान ही सबसे बड़ी दलील है, मगर इनका टेढ़ापन देखें आप, टेढ़ापन कजी देखें इनमें। नबी कह रहा है कि अल्लाह ने इसको बादशाह बनाया, और ये फिर कहते हैं कि कोई दलील दो। कितना टेढ़ापन हुआ। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि अल्लाह के पैगंबर, आपकी जबान से निकल गया हम इसे अपना अपना बादशाह मानने के लिए तैयार है, लेकिन दलील मांग रहे हैं, निशानी, अलामत। अब कुरान कहता है وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا। जब उनके पैगंबर और नबी ने कहा قد بعث لكم طالوت ملكا, अल्लाह ने तुम पर तालूत को बादशाह मुकर्रर किया है, ये क्या कहने लगे। قالوا قالوا ان يكون له الملك علينا ونحن احق بالملك, इसके मुकाबले में बादशाहत के हम ज्यादा हकदार हैं, ज्यादा हकदार हम हैं। तब वजह, तुम हकदार हो, हालांकि बनाया अल्लाह ने, मगर कौम के लोग क्या कहने लगे जो सरमाएदार थे, बड़े थे, वो कहने लगे बादशाहत के ज्यादा हकदार हम हैं। क्यों, वलम युक्त सअतम मिनल माल, क्योंकि हमारे पास माल ज्यादा है, हम मालदार हैं ना। अब वो समझ रहे हैं कि मालदार हो जाना गोया बादशाह के लिए काफी है, तो कहने लगे हमारे पास माल ज्यादा है, हम मालदार हैं, तो इसे बादशाह ना बनाओ, ये छोटा आदमी है, बादशाह तो हम में से किसी दौलतमंद को बनाया जाए। अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया माल तुम्हारे पास ज्यादा है, वजादत हु बस्ततन फिल इल्म वल जिस्म, कहने सुभान अल्लाह, माल तुम्हारे पास ज्यादा है, मगर वजादत हु बस्ततन फिल इल्म, माल तुम्हारे पास ज्यादा है, इल्म तालूत के पास ज्यादा है। ये कुरान देखिए, कुरान जो है ना इशारे और किनाए में बात करता है, कुरान इशारों में बात करता है, तवज्जो चाहता हूं आपकी। उन्होंने कहा हमारे पास माल है और मालदार लोग हैं, किसी माल वाले को बादशाह बनाओ, तो कुरान ने गोया ये पैगाम दिया कि बादशाह और हुकूमत के लिए माल काफी नहीं है, माल तुम्हारे पास है मगर इल्म इसके पास है। पता चला इल्म हो तो मकाम मिलता है, जहालत से मकाम नहीं मिलता, हम सबसे मकाम नहीं मिलता। याद रखो आज हम इल्म से दूर हो रहे हैं, यकीन जाने कुरान का फलसफा है। कुरान कह रहा है कि बादशाह तो वो बनेगा ना जिसके पास इल्म ज्यादा हो, माल से नहीं बनता। तो कोई मकाम, कोई मसनद, कोई कुर्सी, कोई सीट, कोई तख्त, कोई ताज अगर पाना है ना तो क्या करना पड़ेगा, माल जमा करोगे जी, बोलो हाँ, अंधेरों में डूबते रहो और तमन्ना करो कि बादशाह बन जाओ, कोई कुर्सी मिल जाए, कोई सीट मिल जाए। याद रखे ये तो दुनिया का कानून है ही, अंगूठा छाप को तो चपरासी नहीं बनाते, तो कहां ऊंचे कुर्सी के ख्वाब देख रहे हो, कहां बुलंदी के ख्वाब देख रहे हो। यकीन जानो जब दुनिया का यह दस्तूर है तो यह खाली दुनिया का कानून नहीं है, हमारे रब का भी यही कानून है। अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया कि खाली माल मत देखो, माल से कुछ नहीं होता, अगर बादशाह और हुकूमत और तख्त और ताज चाहिए तो इल्म हासिल करना पड़ेगा। यह पैगाम है, और हम तो वो कौम है यार, ये तो कुरान का फरमान है ही, बादशाह किसको बनाया अल्लाह ने, बोलो, जिसके पास इल्म था। कुरान ने बाकायदा छेड़ ये था फरमाई, ये तुम्हारा माल अपनी जगह, वजादत हूं बस्ततन फिल इल्म,
आगे फरमाया वल जिस्म, बाहिम्मत भी है, डेयरिंग है इसके पास, जसामत है इसके पास और इल्म है। मगर जिस्म और जिस्मानियत का बयान करने से पहले अल्लाह ने इल्म की बात की। सोचें आप, हमारी आपकी हिदायत के लिए जो कुरान उतरा, खालिक कायनात ने उस कुरान का पहला सबक जो दिया वो क्या है? इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़िए अपने रब के नाम से। खलकल इंसान मिन अलक, जिसने इंसान को अलका से पैदा फरमाया। इकरा व रब्बुकल अकरमुल्लज़ी अल्लम बिल कलम, चलाना ही नहीं आता ना हमको, कलम क्या जाने हम क्या है। कलम से राबता हो तो कुरान ने कलम का जिक्र किया, तो कलम के बगैर इल्म हासिल नहीं होता। हमने तो कलम को तोड़ के फेंक दिया है। हम क्या जाने कलम क्या है, हम क्या जाने किताब क्या है, यह हाल हमारा हो गया। मेरे भाइयों, गौर करने वाली बातें हैं, सोचने वाली बात। हमें आपको अल्लाह समझ की तौफीक अता फरमाए, हमारी कौम को समझ की तौफीक अता फरमाए। हमारा अक्सर तबका यार सोचने वाली बात, बहुत अफसोस होता है मुझको, बहुत अफसोस। तलाश करो आप, फिगर निकालो मुसलमानों में तालीम याफ्ता। 80% लोग 8वीं से ऊपर पढ़े हुए नहीं है। सही बोलो गलत बोलो, 8-10 बहुत हो गया, इससे ऊपर जाएंगे नहीं आप, हैसियत नहीं आपकी। और 10 में भी 80% से 10वीं में, वह 10 पढ़ा हूं, कब पास हो गया ना पास हो गया, करना में फेल हो गया, दो सब्जेक्ट रह गए, तब फिर लगभग छोड़ दिया। फिर अब्बा ने ना बोला ना, मेरी अम्मी भी ना बोलती। अल्लाह के बंदो, क्या सोचने वाली बात है यार। 8 और 10 के आगे आपकी आपकी रेंज नहीं आगे, ये हालत है हमारे कौम की यार। ग्रेजुएशन देखें आप कितना है, फीसद निकालो, खुदा की कसम यार 0 निकलेगा, 0। बड़े बड़ी कॉलेजों में जाके देखो आप, जायजा लो ना कॉलेजों का, यकीन जाने आपको, जहां 10,000 बच्चे पढ़ते हो, अल्लाह के इज्जत की कसम, मुसलमानों का फिगर निकाले तो 4 या 5 होंगे मुस्लिम तलबा उसमें। 10,000 जिस कॉलेज में बच्चे पढ़ते हो, वह अगर मुसलमानों को ढूंढेंगे तो 5-10, इससे ज्यादा नहीं। 10,000 में 10 कोई माना रखता है? जब कौम को यह कहें कि भाई पढ़ाओ लिखाओ, बच्चों को पढ़ाइए, तालीम दिलवाइए, तो हमको तो बस एक ही बात आती है ना, कहां नौकरी लगती है यार। 4 पैसा कमा लेगा तो बहुत काफी है, पेट भर लेगा तो ठीक है, नौकरी नहीं लगती ना, सर्विस जॉब, जॉब ढूंढते हैं नौकरी। तो पढ़ा इसलिए नहीं रहे कि नौकरी नहीं मिल रही है, ठीक है, मैं भी जानता हूं कि नहीं मिलती है, हो सकता है ऐसा, पूरी तरह बात गलत नहीं है, हो सकता है कि आप के अंदर चाहे जितना टैलेंट हो, डिग्री चाहे जितनी बड़ी हो, मुमकिन है, मुमकिन है, ऐसा मानता हूं मैं, मगर 100% नहीं मानता इसको, 100% नहीं मानता हूं मैं, मगर किसी हद तक मान सकता हूं। तो मैं ये कहता हूं अपनी कौम से कि नौकरी के चक्कर में पढ़ाओ मत, नौकरी की लालच में क्यों पढ़ा रहे हो, निकालो नौकरी को दिमाग से। एजुकेशन जरूरी है, एजुकेशन होगा तो सोच वसी होगी, फिक्र में उसत होगी। 10वीं पढ़ाकर निकाल दोगे तो लाड़ी लोटेगा, पान का ठेला चलाएगा, चाय बेचेगा। अगर एजुकेशन हाई फाई होगा तो उसकी सोच भी ऊंची होगी। थोड़ा सा मुताला भी किया करें, पढ़ा करें कभी। आप जानते हैं ये जो गुटखा निकला है, गुटखा ये पुड़ियों में जो पैकिंग आती है, क्या नाम है इसके, हाँ ये विमल है, और क्या आती है, झटपट है, तांसन रजनीगंधा वगैरह, ये जो है ना, ये आप, आपको मालूम है कि सबसे पहले क्या निकला था जी? हाँ उससे भी पहले
सबसे पहले खूब चली है वो ऊंचे लोगों की ऊंची पसंद है ना, आपका याद है? हाँ, ऊंचे लोगों की ऊंची पसंद नाम था उसका। हाँ, मालूम है आपको, मैं इसके हवाले से जब मैंने थोड़ा सा पढ़ा, इसको थोड़ा पढ़ा है, ज्यादा ही पढ़ा, कि आखिर ये ऊंचे लोगों की ऊंची पसंद है क्या, तो मुझे मिला कुछ। यकीन जाने यार, मैं तो सोच में पड़ गया कि यार ऐसा भी होता है। यूपी का लड़का था, यूपी का, उत्तर प्रदेश का, गरीब बाप का गरीब बेटा, पेट काट काट के मां बाप ने पढ़ाया उसे, माकूल एजुकेशन हासिल किया उसने, नौकरी नहीं, नौकरी की तलाश में निकला भी तो फिर लाखों रुपए देने पड़ रहे थे, बाप तो मजदूर था, कहां से देता? ये बंदा रोजी के कमाने के चक्कर में बंबई आया। जानते हैं, मैं बता रहा हूं कि इल्म से जहन वसी होता है, खुलता है, सोच बड़ी हो जाती है, फिक्र रोशन होती है, जहालत से आदमी अंधेरे में जाता है, छोटे काम सोचता है, नौकरी के चक्कर में तालीम मत दिलाओ बच्चों को, नौकरी को साइड पे रखो, बस ये तय कर लो कि मेरे बच्चे को हाई फाई एजुकेशन देना है बस। वो लड़का उतरा बंबई, तलाश जारी किया, काम ढूंढ रहा है, क्या सोच पता नहीं कैसे दिमाग में आई उसके, बंबई का सबसे बड़े सुपारी का बेभाई को मिल गया हो। वो कहने लगा, एक फार्मूला है मेरे पास। काय का फार्मूला? कसेट साहब मुझे बताइए, सड़ी हुई सुपारी कितनी होगी आपके पास? जैन हाजिर है, जो खराब माल है, सड़ा हुआ माल, जो मार्केट में छट छट के वापस आया, ये उसने कहा मेरे पास टनों से है, कहा मैं उसे बिकवाता हूं। कहा कैसे? कहा फार्मूला है, तैयार करना आपका काम, पैसा मेरे पास पैसा नहीं है, तरीका मैं बताऊंगा। चल गया तो पार्टनरशिप, फेल हो गया तो नुकसान आपका। अब व्यापारी ने सोचा सड़ा हुआ माल बिक जाएगा तो इससे बढ़कर और क्या चाहिए, तो उसने कहा ठीक है मेरे पास, निकालता हूं मैं। अब जो वो सड़ी हुई सुपारी निकली ना, तो इसने कुछ मसाला उसमें बनाया, और मसाला बनाकर कहा ऐसी पैकिंग करो इसकी और निकालो मार्केट, जो चली है वो अच्छी सुपारी से ज्यादा महंगी हो गई, मार्केट में शॉर्टेज हो गया, जो एक नंबर की सुपारी थी उससे ज्यादा कीमत इसकी हो गई, सड़ा हुआ माल बिकने लगा। वो लड़का साल भर में करोड़पति हो गया यार, सोचे आप, ये जहन की उसत कहां से मिली? एजुकेशन से, इल्म से मिलता है, मगर हमारे पास वो चीज नहीं है ना। सोच सोच के आठवीं और दसवीं क्लास पास लड़का क्या सोचेगा यार, क्या सोच सकता है वो? पान के टपरी के अलावा, चाय की दुकान के अलावा सोच क्या सकता है? मार्केट में पोटले उठाएगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकता। हो एजुकेशन हाईफाई होना जरूरी है, और ये कुरान का फैसला है यार, कुरान का। आप जानते हैं हम उस पैगंबर की उम्मती हैं, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले, और जब आमद हो गई तब भी पूरे कबीले कुरैश में लिखना पढ़ना जानने वालों की तादाद कुल 17 थी। कितनी? 17 लोग थे जो लिखना पढ़ना जानते थे। हमारे आका की अजमतों के कुर्बान जाए, मेरे मुस्तफा ने 40 साल की उम्र में नबूवत का ऐलान किया, और खाली 23 साल मेहनत की तो तकरीबन 1.5 लाख लोगों के हाथ में कलम थमा दिया है। जरा सोचे, हम उस पैगंबर के उम्मती हैं, मगर जहालत में डूबे हुए हैं, अंधेरों में भटक रहे हैं। इल्म की जरूरत है मेरे भाई, इल्म की जरूरत है। हमारा हाल यह है, ना दीन का इल्म है, ना दुनिया का इल्म है। लोग कहते हैं नौकरी नहीं मिलती, सर्विस नहीं मिलती, ठीक है, मैंने पहले ही कहा आपको, मैं 100% मुत्तफिक नहीं हूं, मगर किसी हद तक इत्तेफाक कर भी सकता हूं, किसी हद तक। आप देखें, राष्ट्रपति कौन है अभी हिंदुस्तान का? कोई खातून है ना, उससे पहले कौन थे? हाँ, 1-2-3 छोड़ देना, फिर और पीछे जाए, एपीजी थे ना, एपीजी किस कौम का बंदा है? ये ईसाई था, हाँ? जैन है,
मुसलमान है ना, ठीक है। मैंने पहले कहा कि किसी हद तक मानता हूं मैं इसको, ये हो सकता है, मगर जब वो आप ही की कौम का था, मुझे अकीदे से बहस नहीं है उसके, उसके अकीदे पर हमें बहस नहीं करना है। नाम उसका इस्लामी था, मुसलमानों जैसा था। आखिर हिंदुस्तान के लोगों को किस चीज ने मजबूर किया कि उसे पूरे हिंदुस्तान का पति बना दिया यार, सदर बना दिया, बादशाह बना दिया उसे? क्यों? जब इतनी ही नफरत है आपसे ना, तो क्यों नहीं थे लोग, क्या और क्यों बनाया? तो याद रखिए, चाहे हो सकता है, चाहे जितना लोग तुम्हें गिराना चाहे, घटाना चाहे, इतना उठो, इतना उठो, इतने बुलंद हो जाओ कि जरूरत बन जाओ, जरूरत बनो। वो बंदा एक देहात का रहने वाला था, देहाती बंदा था, गरीब घर का था, दाना चना बेचने वाले की औलाद है वो। एपीजे अब्दुल कलाम का बाप दाना चना बेचता था दरिया के किनारे। उसके बेटे ने इल्म हासिल किया, पढ़ा, और इतना पढ़ा के साइंटिस्ट हो गया, और हमारे मुल्क हिंदुस्तान को ताकतवर बनाने में उसने जो रोल अदा किया है, पूरा हिंदुस्तान मानने पर मजबूर हो गया, और फिर आगे जाकर के उसे हिंदुस्तान का सदर बना दिया गया। बनाया ना भाई, बन गया। कब हुआ ये? एजुकेशन, इल्म। जब आप पढ़ोगे तो हमारा देश भी मजबूत होगा, हमारा मुल्क मजबूत होगा। हमारे मुल्क के अलावा जितने मजबूत देश हैं, वहां एजुकेशन का फिगर निकालें आप, वहां तालीम ज्यादा है, वो मुल्क हमसे आगे है, वो देश हमारे मुल्क से आगे है। हमारे यहां पर इल्म की कमी आ गई, इल्म कम हो गया। वैसे पूरे हिंदुस्तान की हालत खराब है, मगर फिर भी गनीमत है, और सारी कौमों में सबसे गिरी हुई इल्म के मैदान में मुसलमान कौम है। ये सच्चाई है, मानना पड़ेगा। रखियो गालिब मुझे इस तलख नवाई से मुआफ, आज कुछ दर्द मेरे दिल में सिवा होता है। मेरे भाइयों, ये हमारा हमारी हालत है, अल्लाह हमारी हालतों पर रहम फरमाए। इल्म की अहमियत क्या है जानते हैं आप? हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जंगे बद्र जब हुई, कई भी गिरफ्तार होके लाए, करके लाए गए, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा करने के बाद यह हुक्म फरमाया कि फिदिया दो और कैद से आजाद हो जाओ। सब लोगों ने अपने अपने घरों को इतला भिजवाई कि हम कैद में हैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, इतना इतना सोना दो तो हम जेल से छूटेंगे, रिहाई मिलेगी, आजादी मिलेगी। मगर उन कैदियों में जो लोग पढ़े लिखे थे, सरकार ने फरमाया तुमसे हमको माल की जरूरत नहीं है। हालांकि गुर्बत का जमाना था, माल की सख्त जरूरत थी, पैसे की सख्त जरूरत थी। सरकार ने फरमाया तुम में जो पढ़ा लिखा नहीं है वो सोना देकर आजाद हो, और जो तुम में पढ़ा लिखा है उसके लिए पैसे और सोने की जरूरत नहीं है, बस हमारे 10 बच्चों को पढ़ना लिखना सिखा दे, वो आजाद हो जाएगा। ये रखा यार, सोचे आप क्यों? चाहते तो सबसे माल लेकर दौलतमंद हो जाते। आपका जानते थे कि माल आज है कल नहीं होगा, मगर जब इल्म होगा तो माल इल्म वाले का गुलाम बन के रहेगा, वो कहीं नहीं जाता है। मेरे भाइयों याद रखें, हजरत शमूएल अलैहि सलाम के जमाने में जब बनी इसराइल ने बादशाह तलब किया, उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी कि मौला इन पर बादशाह मुकर्रर फरमा, तो अल्लाह ताला ने जनाबे तालूत को बादशाह बनाया, और बादशाह बनाने की वजह जो बयान फरमाई, इल्लत जो बयान की, इन्होंने तो कहा हमारे पास माल ज्यादा है, पैसे वाले लोग हैं, हम में से किसी को बनाओ। उन्होंने कहा माल तुम्हारे पास ज्यादा है, वजादत हो बस्तन फिल इल्म, जिसे अल्लाह ने बादशाह मुकर्रर किया इसके बाद इल्म ज्यादा है। पता चला ऊंची कुर्सी के लिए, ऊंची सीट के लिए, ऊंची पोस्ट के लिए इल्म की जरूरत पड़ती है।
अपने बच्चों को इल्म से आरास्ता करें, पढ़ाइए पढ़िए और इस्लाम का कानून तो देखें आप। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगो इल्म हासिल करो। कब से कब तक? आका फरमाते माँ की गोद से कब्र में जाने तक। माँ की गोद से कब्र में जाने तक इल्म हासिल करो। हम समझते हैं 18 साल का 20 साल का हो गया नतमत अब गई, हमारी उम्र चलेगी पढ़ने की। ना यार, मेरे मुस्तफा ने भी तो स्कूल चलाया है, हमारे आका ने मदरसा चलाया। अब हम उसे अगर दीन की लैंग्वेज में कहें तो मदरसा है, लेकिन वो खाली कुजाली बात तासा का मदरसा था क्या? सुफा का चबूतरा। आज भी मस्जिद नबवी में वो चबूतरा मौजूद है, वो मदरसा मौजूद है। जरा सोचें आप, अल्लाह ताला ने मौली में कायनात बनाकर हमारे आका को भेजा है। आज यूनिवर्सिटियां चल रही है, बड़े बड़े कॉलेज हैं, हर सब्जेक्ट का टीचर अलग, बराबर हर सब्जेक्ट की किताबें अलग, 100 प्रोफेसर हैं तो 100 सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं अलग अलग। कुर्बान जाए मदीना के उस स्कूल पर, स्कूल क्या था? इमारत थी? फरमाया ना, चबूतरा था। प्रोफेसर कितने थे? का एक। किताबें कितनी थी? का एक। प्रोफेसर मोहम्मद रसूलुल्लाह, किताब कुरान। और जब निकलने वाले निकले तो क्या क्या बन के निकले? तवज्जो चाहता हूं यार, सब जानते हैं आप, सब जानते हैं आप। पढ़ाने वाले उस्ताद है, पढ़ी जाने वाली किताब है, वहां से जब निकलता है निकलने वाला तो अपने वक्त का बादशाह का इल्म हासिल करके अबू बकर सिद्दीक निकलता है। निकलने वाला पढ़ के निकलता है तो दुनिया में जिसके मुंसिफ मिजाजी का जवाब नहीं, ऐसा जज बन के फारूक आजम निकलता है। वहां से पढ़ने वाला जब पढ़ के निकलता है तो पूरी दुनिया में उसके जैसा कोई ताजिर नजर नहीं आता, वो उस्माने गनी बन के निकलता है। जब निकलने वाला निकलता है तो अली अल मुर्तजा जैसा शेरे खुदा बन के निकलता है। अब जब निकलने वाला निकलता है, खालिद इब्ने वलीद जैसा फील्ड मार्शल बन के निकलता है। जरा सोचे आप, स्कूल एक, उस्ताद एक, किताब एक, कोई जज बन के निकला, कोई अपने वक्त का बेहतरीन ताजिर बन के निकला, कोई मैदान जिहाद और मैदान जंग का सिपे सालार बन के निकला। आखिर क्यों? वजह यह है प्यारे कि मेरे मुस्तफा मौली में कायनात है। और वला रतबियुम वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन, कुरान कहता है खुशकी और तरी में कोई ऐसी चीज ही नहीं है जिसका जिक्र हमने कुरान में ना कर दिया हो। उन्होंने तो खाली कुरान से जज भी बने, बादशाह भी बने, फील्ड मार्शल भी बने। हद यह है कि अबू उबैदा बिन जर्राह, ये जर्राह क्या है? जर्राह नाम सुनते होंगे आप, ये जर्राह किसे कहते मालूम है आपको? अरबी में जर्राह कहते सर्जन को। किसे कहते? हाँ, कटा पटा, सीना उदेरना, टाकना फाड़ना, इसे कहते जर्राह। ये जर्राह क्या है? फरमा चाहे जैसा जख्मी आ जाए काट फाड़ करके दुरुस्त कर देना, इनका काम था। सीखा कहां से था? मोहम्मद के मदरसे से सीखा था। किताब कौन सी थी? तो कुरान पाक थी। हमें तो तिलावत करने के भी ढंग ना रहा। अल्लाह हमारी कौम को समझ की तौफीक अता फरमाए। एजुकेशन, इल्म हासिल करो। बातें आगे और भी हैं मगर अब चूंकि वक्त तेजी के साथ निकल रहा है, करबला का इंतजार भी आप लोग करते हो, कर रहे हैं ना, मगर काम की चीजें ये भी हैं, जरूरत की चीज है, वक्त की जरूरत है। लिहाजा एजुकेशन, तालीम, दीन का भी हो, दुनिया का भी हो। डॉक्टर बनाए अपने बच्चों को, LLB कराए बच्चों को, प्रोफेसर की तालीम दिलवाए, इंजीनियर बनाए, तालीम हासिल करो, इल्म हासिल करो, बच्चों को पढ़ाओ। मकान बनाने की फिक्र में ना रहो, ऊंची ऊंची गाड़ियों की फिक्र में ना रहो यार, पैदल चल के भी जिंदगी गुजर जाएगी, रूखी सूखी खा के भी जिंदगी गुजर जाएगी, मगर आने वाले आज बेदार होंगे ना,
आज उठोगे तो नतीजा 20 साल के बाद आएगा। आप कहेंगे आज शुरू कर दो और परसों नतीजा आ जाए, ऐसा नहीं होगा। आज इब्तिदा करोगे तो 20 साल के बाद रिजल्ट आएगा। आज मेहनत करें, कोशिश करें, आप करोगे इंशाल्लाह कोशिश। हाँ, अपनी नस्लों को इल्म से आरास्ता करें, तालीम दिलाएं। अल्लाह पाक मुझे आपको कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। हुमा अलैना इल्ला बना। अस्सलामु अलैकुम।